कार्ड ला चुके हैं गाइस, जो है 20 रुपए के 11 पीस। ये देखो। तो गाइस अभी तक मैंने इसकी अनबॉक्सिंग नहीं की है। इसका रैपर तो बाहर फेंक दिया। चलो अनबॉक्सिंग करते हैं, मतलब पहले देखते कौन सा कार्ड निकला। तो गाइस अच्छा कार्ड नहीं है ये, स्लाइड करते हुए। भाई साहब इतना रेयर कार्ड गाइस। गाइस एक और निकल जाए तो मजा आ जाएगा। ओ गाइस एक और निकल गया है। ये देखो गाइस क्या चमचमाता हुआ कार्ड। गाइस आज प्रे करो कि और अच्छे अच्छे कार्ड मिल जाए। नेक्स्ट कार्ड ये है गाइस। गाइस पाद मारता है। तो गाइस सबको आपको साइड कर देता हूँ। देखो ये सबको 4-4 हो गया है। 11 पीस निकलता है, सबको बराबर करते, पर मैं देख तो नहीं करूँगा। आपका इसमें मर्जी रहेगा कौन सा साइड लोगे। ये गाइस वो गाइस ये है, थोड़ा सा सस्ता है, पर इसको गाइस आप लोग कौन सा लोगे? जिसको जो लेना ले लो। मैं तो जो बोलता हूँ इसके साइड हूँ, देखते हैं क्या। तो गाइस माय वाइफ निकल चुका है, सस्ता कार्ड। जोगिटो निकल चुका है गाइस। ईवी नोट गाइस, जिस लोगों ने ये वाला चूज किया चलो देखते हैं। गाइस हमको एक अच्छा कार्ड दिख चुका है, पूरा नहीं आधा। नॉट रेयर कार्ड गाइस। मुझे तो ये नया, हमको पता नहीं है गाइस ये है रेयर है कि नहीं, पर मैं इसको रेयर सेट रख रहा हूँ। देख लो इतना नॉट रेयर। ओ गाइस ये देखो गाइस, दो को मिल चुका है। इतना फेक गाइस, देख रहा है इतना भयानक गाइस। कैसे ही मिलते पोकेमोन अनबॉक्सिंग वीडियो। तो तक ले बाय वाचिंग, बाय।